क्या आप एक पीसी बिल्ड करना चाहते हैं जस्ट फॉर सर्व इंटरनेट और कुछ पीडीएफ्स पढ़ने के लिए, लाइक पीडीएफ रीडर और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वगैरह कुछ काम करने के लिए आप एक पीसी बिल्ड करना चाहते हो तो इस वीडियो में आपका स्वागत है। हम इस वीडियो में बात करेंगे सिर्फ 10K और 10,000 रुपीज़ में कैसे एक पीसी बिल्ड किया जा सकता है। और आप इस कंप्यूटर को जस्ट बेसिक कंप्यूटर भी बोल सकते हो, जस्ट फॉर स्टडी, जस्ट फॉर सर्विंग और कुछ छोटे मोटे काम के लिए आप यूज़ करना चाहते हो तो इस वीडियो में आपका स्वागत है। और आप अपने बच्चों के लिए एक पीसी बिल्ड करना चाहते हो जस्ट फॉर स्टडी के लिए तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे 10K बजट के अंदर ही एक पीसी बिल्ड किया जा सकता है। मैं हूं अंकन और आप सबका स्वागत है रियोटेक चैनल पर फिर से एक नए वीडियो में। चलिए बिना वक्त गवाए वीडियो को आगे देखते हैं। तो सबसे पहले एक पीसी बनाने के लिए क्या ज़रूरत होती है, एक कैबिनेट की। तो यहाँ पर हमने जो कैबिनेट यूज़ किया है उसका नाम है जेब्रोनिक्स बेरियर। अगर आप ऑनलाइन परचेस करना चाहते हो तो ये आपको मिलेगा तकरीबन 1000 के आसपास, और अगर आप ऑफलाइन परचेस करोगे तो आपको 500 के अंदर भी मिल जाएगा। अगर अगले कंपोनेंट की बात करें तो कैबिनेट के बाद ही आता है पावर सप्लाई, जहाँ पर हमने एक सस्ते वाला पावर सप्लाई का यूज़ किया है जो है जेब्रोनिक्स 450 वाट का एक पावर सप्लाई है, जिसका प्राइस तकरीबन 490 के आसपास आप ऑफलाइन 500 के अंदर ही खरीद सकते हो। और ये पावर सप्लाई बहुत अच्छे से कम कर जाएगा इस कैबिनेट के अंदर। अगले कंपोनेंट की बात करें तो पावर सप्लाई के बाद आता है रैम। अगर रैम की बात करें तो हमने यहाँ पे यूज़ किया है एक 4GB का रैम स्टिक जिसका नाम है हाइनिक्स 4GB DDR3 वाला रैम है ये। अब रैम के बाद जो चीज़ आता है उसका नाम है हार्ड ड्राइव, जिसका जो हमने यहाँ पे यूज़ किया है WD का 1TB का ब्लू वाला हार्ड ड्राइव यूज़ किया, जिसका प्राइस तकरीबन 350 के आसपास हो जाएगा। इसके बाद हमने जो चूज़ किया वो है मॉनिटर। यहाँ पे हमने मॉनिटर में चूज़ किया LG का 19 इंच वाला एक LED मॉनिटर, जिसका प्राइस है तकरीबन 5000 के आसपास। और अगर आप ऑफलाइन परचेस करना चाहते हो आपको 5000 के अंदर ही मिल जाएगा। अगर हम बात करें मदरबोर्ड के बारे में तो यहाँ पे हमने यूज़ किया गीगाबाइट का मदरबोर्ड जो है बिल्ट इन सेलेरॉन पे, और 2.41 गीगाहर्ट्ज़ डुअल कोर प्रोसेसर वाला एक मदरबोर्ड हमने यहाँ पे यूज़ किया है, जिसका प्राइस तकरीबन 4700 के आसपास है। अगर आप ऑफलाइन परचेस करना चाहते हो तो ये आपको 4000 के अंदर भी मिल सकता है। सारे कंपोनेंट्स की बात किया जाए तो 10,000 के अंदर ये पीसी बिल्ड हो चुका है। आप इस पे पीडीएफ रीडर, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के सारे काम, छोटे मोटे काम और किड्स के स्टडी के लिए भी यूज़ कर सकते हो, और किसी भी ऑफिस के बेसिक काम भी इस पे कर सकते हो। अपना प्रेजेंटेशन बनाना हो या कुछ और काम करना हो तो कर सकते हो। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना मत भूलना। अगर सब्सक्राइब कर रहे हो तो नोटिफिकेशन आइकन को भी दबा देना जैसे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले न्यू टेक वीडियो में। तब तक के लिए बाय।